हेलो दोस्तों, कृष्णा होम्यो क्लिनिक में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि खांसी, सर्दी और बुखार के बारे में। खांसी, सर्दी और बुखार का देखें तो बहुत सारे कारण हैं जिन कारणों से हो जा सकते हैं। अगर पहले हम डिवाइड करते हैं खांसी और सर्दी के बारे में देखते हैं, जिनमें से दो लोगों में होती है, जैसे कि एडल्ट में हो गया और बच्चों में, मतलब सभी में होती है, वैसा नहीं है। लेकिन अगर बच्चों और एडल्ट को लेकर चलते हैं तो उनमें अगर मेडिसिन का बात करें तो होम्योपैथी की बहुत सारी मेडिसिन है जिनसे ठीक हो जाती है। कारण की बात करें तो बहुत सारे कारण हैं, जैसे कि मौसम की बदलाव होती है, उन कारणों से भी हो जाती है, तथा अन्य भी बहुत सारे कारण हैं जिन कारणों से होम्योपैथी में अगर मेडिसिन की बात करें तो ब्रानिया स्पॉन्जिया, इपिकर, ड्रोसेरा, सीना जैसी बहुत सारी मेडिसिन है जो कि अच्छा काम करती है। खांसी सर्दी में दिया जा सकता है, जैसा भी कंडीशन रहा, जैसे भी सिम्टम्स है उनके अनुसार दिया जाता है। कोई भी होम्योपैथी मेडिसिन लेने से पहले अपने नज़दीकी होम्योपैथी डॉक्टर से संपर्क कर लें, उसके बाद ही मेडिसिन। यदि आपको भी कोई दिक्कत है तो आप हमें भी संपर्क कर सकते हैं। कमेंट में अपनी प्रॉब्लम्स को लिख सकते हैं, जिसका जवाब हम जरूर देंगे। धन्यवाद।